Hello, good morning students. Today I start the functions of the central bank. Yesterday I explained the function of the commercial bank, that is the credit creation. But today in our class the topic is the functions of central bank. I repeat my question, the functions of the central bank. Aapko already mein explain kiya tha, what is the meaning of the central bank? What is the central bank? One time again repeat, the central bank is the apex institution. It is the apex institution of a country's monetary system. ठीक है, अपनी कंट्री के जो मॉनेटरी सिस्टम का एपेक्स इंस्टीट्यूशन है दैट इज द सेंट्रल बैंक. नाउ टूडे वी डिस्कस द फंक्शंस ऑफ सेंट्रल बैंक. द फर्स्ट फंक्शन इज करेंसी अथॉरिटी और यू से द बैंक ऑफ इश्यू. इसको हम करेंसी अथॉरिटी के पॉइंट से भी एक्सप्लेन कर सकते हैं. नाउ द फर्स्ट फंक्शन इज द बैंक ऑफ इश्यू. What is the meaning of the bank of issue? It means a bank which has a legal right to issue currency notes. Done. The bank of issue means a bank which has a legal right to issue the currency notes. So which bank has a legal right? Only the central bank has the legal right. Okay, only central bank ke paas hi currency ko issue karne ka right hai. Theek hai, now explain the first point in the bank of the issue. We explain like this, it is the sole authority, it is the sole authority. सोल अथॉरिटी मतलब सिंगल अथॉरिटी, किसी और को नहीं है. सोल अथॉरिटी फॉर द इश्यू ऑफ करेंसी इन कंट्री ओनली टू द सेंट्रल बैंक. ओनली सेंट्रल बैंक हैज अ लीगल राइट टू इश्यू द करेंसी. ठीक है, विच नोट सर्कुलेट्स थ्रू द कंट्री दैट इज ऑल्सो नोन एज अ लीगल टेंडर मनी. विच करेंसी इश्यूड बाय द आरबीआई. क्लियर हो गया, एनी करेंसी विच इज इश्यूड बाय द आरबीआई दैट इज ऑल्सो नोन एज अ लीगल टेंडर मनी. क्लियर हो गया. नाउ आरबीआई इश्यू ऑल करेंसी नोट्स. द आरबीआई इश्यू ऑल करेंसी नोट्स फ्रॉम रुपीज 2 to rupees 2000. ठीक है, और अब आपके दिमाग में क्वेश्चन होगा कि फिर हु इश्यू द करेंसी. तो हम ये बोलेंगे एक्सेप्ट रुपी वन नोट्स एंड कॉइन्स. इट मीन्स आरबीआई इश्यू ऑल द करेंसी दैट विच इज स्टार्ट फ्रॉम द रुपीज 2 to 2000. बट रुपी वन एंड नोट्स एंड कॉइन, जो रुपी वन नोट है एंड कॉइन्स, हु इश्यूड दिस? It is issued by the Government of India. Done it? Ministry of Finance issued the rupee one note and the coins, but rest of the currency are issued by the RBI. RBI ke alawa, central bank ke alawa, no other individuals or institutions. No any one financial institution, no a single bank can legally issue currency. Clear? अब क्वेश्चन है कि why RBI only? RBI को ही क्यों? RBI कोई नोट इश्यू राइट करने का प्रॉब्लम मतलब कि परमिशन क्यों है? क्लियर है? तो इट हैज द टू मेन रीजन. क्लियर हो गया?
ओनली आरबीआई को ही हमने नोट इश्यू करने का राइट दिया है. दे आर द टू मेन रीजन. द फंक्शन प्रमोट्स एफिशिएंटली इन द फाइनेंशियल सिस्टम बिकॉज दे आर द टू रीजंस. द फर्स्ट वन इज इट लीड्स टू यूनिफॉर्मिटी. In the issue of currency, the second one is this RBI direct control over money supply. There are two reasons. Due to these two reasons, the monopoly power of the note is issued is only given to the central bank. Clear? Only due to these reasons, the monopoly power of note is issued to given the central bank. Clear? Okay. The first one is to maintain the uniformity in the monetary system and to control over the money supply. Now, the second function is banker to the government. The second function is banker to the government. Banker to the government. Words say clear hai mare paas? Clear ho gaya? As a banker to the government, it manages the banking accounts of the government department. इट मीन्स गवर्नमेंट का जितना भी अकाउंट डिपार्टमेंट है इट इज कंट्रोल्ड ओनली बाय द आरबीआई. आइदर इट इज द सेंट्रल गवर्नमेंट और द स्टेट गवर्नमेंट. दोनों गवर्नमेंट्स का. क्लियर हो गया? द सेंट्रल बैंक एक्ट इज बैंकर. ही बैंक मैनेजेस. सेंट्रल बैंक मैनेज द ऑल अकाउंट्स ऑफ द गवर्नमेंट डिपार्टमेंट. चाहे वो गवर्नमेंट डिपार्टमेंट सेंट्रल गवर्नमेंट का है चाहे वो स्टेट गवर्नमेंट का हुआ. क्लियर? फर्स्ट पॉइंट इज it maintains cash balance of government current accounts. Clear? Now, the second function of the central bank is a banker to the government. ठीक है. द सेंट्रल बैंक एज ए बैंकर टू द गवर्नमेंट बोथ सेंट्रल एज वेल एज स्टेट गवर्नमेंट. अब योर क्वेश्चन इज व्हाट द हाउ द सेंट्रल बैंक प्ले अ रोल ऑफ द बैंकर टू द गवर्नमेंट. तो आई टेल यू इट कैरीज आउट ऑल द बैंकिंग बिजनेस ऑफ द गवर्नमेंट. गवर्नमेंट का जितना भी बैंकिंग बिजनेस है ऑल हेल्ड बाय द सेंट्रल बैंक. बट हाउ? इन द फॉलोइंग वेज. द फर्स्ट वन इट मेंटेन कैश बैलेंस ऑफ द गवर्नमेंट करंट अकाउंट. गवर्नमेंट का जितना भी करंट अकाउंट का बैलेंस है उसको अकाउंट को मेंटेन करना आरबीआई का काम है. इसके अलावा इट द बैंक एक्सेप्ट एंड द मेक पेमेंट्स फॉर द गवर्नमेंट आल्सो. गवर्नमेंट के पास जो भी रिसीव हो रही है गवर्नमेंट के बिहाफ पे जो भी पेमेंट्स करनी है ऑल आर डन बाय द सेंट्रल बैंक. इसके अलावा इट कैरीज आउट एक्सचेंज रेमिटेंसेज एंड अदर बैंकिंग ऑपरेशंस. पैसा कहीं ट्रांसफर करना है पैसा कहीं से आ रहा है फॉरेन करेंसी के साथ हमें एक्सचेंज जो भी करना है सब डन बाय द आरबीआई. नेक्स्ट द सेंट्रल बैंक प्रोवाइड द शॉर्ट टर्म लोन आल्सो फॉर द सेंट्रल गवर्नमेंट. क्लियर हो गया? तो दीज फोर फंक्शंस परफॉर्म एज ए बैंकर टू द गवर्नमेंट. इसके अलावा सेंट्रल बैंक प्ले रोल ऑफ द एजेंट टू द गवर्नमेंट ऑल्सो. क्लियर हो गया? ये बैंकर्स के हैं. ये बैंकर्स को परफॉर्म करें बट समटाइम द सेंट्रल बैंक प्ले रोल ऑफ द एजेंट ऑल्सो टू द गवर्नमेंट. हाउ? एज एन एजेंट टू द गवर्नमेंट इट बाइज एंड सेल्स सिक्योरिटीज ट्रेजरी बिल्स on behalf of government. Government के लिए shares खरीदना government के लिए securities sell खरीदना purchase करना या government के shares और securities को sell करना all things are done by the RBI. तो इस तरह से RBI play role of the agent also. But इसके अलावा
The central bank play a role of the advisor also. ठीक है, now question कि how central bank as a advisor कैसे काम करता है RBI के लिए. Sometimes the central bank gives advice to the government on economic and financial matters. Now, the central bank give advice to the government on the economic as and financial matters. But what type of the financial matters? Just like a deficit financing. Now you ask, madam, what is the financing deficit financing? Deficit financing means issue of currency, but only to fulfill the budget deficit situation. जब गवर्नमेंट को बजट डेफिसिट होता है तो ओनली टू फुलफिल दिस गैप व्हेन द गवर्नमेंट इशू द करेंसी आरबीआई इशू द करेंसी दैट सिचुएशन इज नोन एज अ डेफिसिट फाइनेंसिंग. नेक्स्ट इवोल्यूशन ऑफ मनी, इवोल्यूशन ऑफ करेंसी, फॉरेन ट्रेड करेंसी, देर आर द सो मैनी टॉपिक्स जिसपे आरबीआई गिव एडवाइस टू द सेंट्रल गवर्नमेंट. तो अकॉर्डिंग टू दिस आरबीआई प्ले रोल ऑफ द बैंकर एजेंट एंड एडवाइजर टू द गवर्नमेंट. नाउ द थर्ड फंक्शन इज बैंकर्स बैंक, इट इज द थर्ड फंक्शन बैंकर्स बैंक. वॉट इज द बैंकर्स बैंक? अभी हमने यस्टरडे क्लास में पढ़ा था, द मिनिमम फ्रैक्शन ऑफ द टोटल डिपॉजिट्स ऑफ एनी कमर्शियल बैंक मस्ट कैप विद द सेंट्रल बैंक, पढ़ा था हमने. तो अकॉर्डिंग टू दैट हम इसको आगे कंटिन्यू एक्सप्लेन करेंगे. देयर द नंबर ऑफ द कमर्शियल बैंक इन अ कंट्री, देयर द नंबर ऑफ सेंट्रल बैंक इज ओनली वन, बट देयर द नंबर ऑफ द कमर्शियल बैंक इन अ कंट्री. तो देयर शुड बी सम एजेंसी टू रेगुलेट एंड सुपरवाइज देयर प्रॉपर फंक्शनिंग. हमारे पास इंटरव्यू इतने सारे कमर्शियल बैंक है, तो पूरे कमर्शियल बैंक प्रॉपर काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, तो उसके ऊपर एक हमें एक एपेक्स इंस्टीट्यूशन की रिक्वायरमेंट थी. तो बींग द एपेक्स बैंक द सेंट्रल बैंक, नाउ द सेंट्रल बैंक सुपरवाइजेस, रेगुलेट्स and controls the commercial bank. सभी commercial banks को supervise करना, regulate करना, control करना सब कौन कर रहा है? Only by the central bank. ठीक है, अब इस function को RBI कैसे perform कर रहा है? तो it act as a banker's bank in the two capacities. वो two form से कर रहा है. The first one is the custodian of cash reserve. As I already explained, what is the CRR? The CRR is the minimum fraction of the deposit of commercial bank must be kept with the central bank. तो अब मुझे क्या? तो commercial bank RBI क्या है? सारे banks के CRR को अपने पास as a reserve रखता है. तो commercial banks are required to keep a certain proportion of their deposit, ठीक है, with the central bank. In this way, central bank act as a custodian of the cash reserves of the commercial bank. Clear हो गया? जब सेंट्रल बैंक ने सभी बैंक्स कमर्शियल बैंक्स का सीआरआर अपने पास रखा, तो अब कमर्शियल बैंक सेंट्रल बैंक उसमें किस टाइप से एक्ट कर रहा है, रिएक्ट कर रहा है कि इट प्ले अ रोल ऑफ द कस्टडियन ऑफ द कैश रिजर्व. द सेकंड वन इज द लेंडर ऑफ द लास्ट रिजॉर्ट. द लेंडर ऑफ द लास्ट रिजॉर्ट, the central bank act as a lender of the last resort. Kaise? When the commercial bank fails to meet the obligations of its depositor from its old sources. Jab commercial bank ke paas ko financial crisis aata hai aur usko kahin se bhi paisa nahi mil raha hai, to last mein kisko approach karega? Obviously it can finally approach to the central bank. Clear ho gaya? Jab RBI commercial bank ke paas
अपने फंड्स कम हो गए और उसे किसी कारण से रिक्वायरमेंट है फंड्स की, वो रेस्ट ऑफ द अदर डिफरेंट कमर्शियल बैंक से पैसा उधार मांग रहा है बट कहीं से भी उसको पैसा नहीं मिल रहा है, तो लास्ट में जो अप्रोच कर रहा है वो ओनली टू द सेंट्रल बैंक. द सेंट्रल बैंक इन दिस केस द सेंट्रल बैंक कम्स टू इट्स रेस्क्यू एंड give loan as a lender of last resort. Clear ho gaya? The central bank gives loans to these bank. Ab central bank ne loan to provide kar diya, but kiske against mein? Against the approved securities. The central bank give loan. Central bank give loans as a lender of last resort but the last resort against the approved securities. Now, the next function is custodian of foreign exchange reserves. What is the foreign exchange? The foreign exchange is the currency of different countries. जैसे अमेरिका में डॉलर, रूबल, नेक्स्ट अदर कंट्रीज में रशिया में एंड क्यात येन जापान की करेंसी, तो दैट इज अ फॉरेन करेंसी. तो अब क्वेश्चन है कि आरबीआई कैसे कस्टोडियन ऑफ द फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व से. तो आपने देखा जो भी हम करेंसी अपनी कन्वर्ट करते हैं, अगर सपोज हमें डॉलर चाहिए तो हम कहां से करेंगे, इसके जो सारी फॉरेन करेंसी किसके पास रिजर्व के रूप में रखी है, ओनली सेंट्रल बैंक के पास. तो सेंट्रल बैंक एज ए acts as a custodian of the foreign exchange reserve also. अब क्वेश्चन आता है कि why the central bank keep only? Central bank के पास ही क्यों, ठीक है? तो इससे इसके पास भी हमारे पास टू ऑब्जेक्टिव हैं. द फर्स्ट वन, इट हेल्प्स टू द बैंक इन स्टेबलाइजिंग the external value of currency. Stabilizing the exchange rate. अब सीधा सा क्वेश्चन इस पे आपको प्रॉब्लम आएगी, ध्यान से सुनना. आरबीआई को ही फॉरेन करेंसी रखने को रीजन फॉरेन करेंसी रखने को क्यों कहा गया है, इसका मेन रीजन है स्टेबलाइजिंग द एक्सटर्नल वैल्यू ऑफ करेंसी. हम देखते हैं एक डॉलर के अगेंस्ट में कभी 70 रुपीज होते हैं, कभी 64 रुपीज होते हैं, कभी 60. तो ये जो फ्लक्चुएशन होती रहती है, इट मे कभी कभी हाई कभी कभी लो हो जाती है. तो इसको मेंटेन करने के लिए आरबीआई के पास अगर रिजर्व होता है तो आरबीआई अपने रिजर्व्स के थ्रू इसको कंट्रोल कर सकता है. लेकिन सेम क्वेश्चन मैम हाउ, तो इसको हम एक्सप्लेन करेंगे. हमारे पास एक नेक्स्ट चैप्टर आएगा फॉरेन एक्सचेंज रेट, ये उसमें मैं आपको क्लियर समझाऊंगी कि फॉरेन आरबीआई के पास जो रिजर्व्स हैं, उन रिजर्व्स फॉरेन करेंसी का जो रिजर्व्स है उस रिजर्व्स के थ्रू हम एक्सटर्नल वैल्यू को कैसे स्टेबल कर सकते हैं. तो वी विल डिस्कस इन द नेक्स्ट चैप्टर. द नेक्स्ट वन इज इट कंट्रोल द बैलेंस ऑफ पेमेंट ट्रांजेक्शन ऑल्सो. And the next one is in to promote the international trade. Promote international trade. Now, to maintain the no, leave it. Now, the next function.
the controller of credit in money supply. This is the very important function. This is the very important function कि सेंट्रल बैंक कैसे रोल प्ले कर रहा है अपनी इकोनॉमी में मनी की कंट्रोल करने में, क्योंकि एक लिमिट से मनी की सप्लाई ज्यादा हो जाए वो भी हार्मफुल इकोनॉमी के लिए, एक लिमिट से कम मनी सप्लाई होती है इकोनॉमी में वो भी हार्मफुल इकोनॉमी के लिए. तो आरबीआई अपने अकॉर्डिंग इसको इंक्रीज और डिक्रीज कैसे करेगा मनी सप्लाई को, ठीक है, वो इंस्ट्रूमेंट्स हम इसके अंदर पढ़ेंगे. तो दिस इज द इम्पॉर्टेंट फंक्शन. ये क्वेश्चन अपने आप में एक 6 मार्क्स का क्वेश्चन है कि एक्सप्लेन द कंट्रोलर ऑफ क्रेडिट एज ए फंक्शन ऑफ द सेंट्रल बैंक. क्लियर हो गया? तो दिस फंक्शन रेफर टू द लीगल पावर, दिस फंक्शन रेफर टू द लीगल पावर ऑफ सेंट्रल बैंक एम्ड एट इन्फ्लुएंसिंग क्रेडिट क्रिएशन दैट इज फंडिंग एक्टिविटी ऑफ द कमर्शियल बैंक. इट मीन्स इट रेफर्स टू द लीगल पावर of central banks aimed at influencing credit creation of commercial banks, of commercial bank. The central bank has so many instrument by which he control the credit creation capacity. He influence the credit creation capacity of the different commercial banks. ठीक है? तो next, तो what type of the instruments? In this situation, the central bank has the 2 types of the instruments. The one is the quantitative instruments. And the second one is the qualitative instrument. The RBI has the quantitative instrument as well as the qualitative instrument to control the money supply in the economy. From the quantitative instruments, the RBI control the quantum of credit in the economy. Quantum of क्रेडिट इन द इकोनॉमी, इकोनॉमी में क्रेडिट की कैपेसिटी क्वांटिटी को इंक्रीज डिक्रीज करता है वो क्वांटिटेटिव इंस्ट्रूमेंट के थ्रू, एंड क्वालिटेटिव मेजर्स में वो कंट्रोल करता है डायरेक्शंस ऑफ क्रेडिट. तो थ्रू द क्वांटिटेटिव मेजर्स द आरबीआई कंट्रोल द क्वांटिटी ऑफ द क्रेडिट इन द इकोनॉमी, थ्रू द क्वालिटेटिव मेजर्स RBI control the direction of the credit in the economy. So there, how many instruments in the quantitative instruments? There are so many. The one is bank rate, open market operation, legal reserve ratio, CRR, SLR, repo rate, reverse repo rate. Then in this, margin requirement of loans, moral suasion. Clear? सेम अगेन आई टोल्ड कि दिस इज द इम्पॉर्टेंट फंक्शन. ये अपने आप में एक 6 मार्क्स का क्वेश्चन है. तो जब ओनली 2 मार्क्स 3 मार्क्स में आएगा कि एक्सप्लेन द रोल ऑफ द एक्सप्लेन द कंट्रोलर ऑफ क्रेडिट एज ए फंक्शन ऑफ द सेंट्रल बैंक, तो यू मेंशन ओनली दिस वन एंड दिस वन. बट जब इनके पर्टिकुलर इंस्ट्रूमेंट पूछे जाएंगे, वट इज द बैंक रेट एंड हाउ इट इज द कंट्रोल द क्रेडिट इन द इकोनॉमी, वट इज ओपन मार्केट ऑपरेशन, हाउ इट इज कंट्रोल इन द क्रेडिट इन हाउ इट इज कंट्रोल द क्रेडिट इन द इकोनॉमी, तो ये सारे पॉइंट्स को मैं कल टुमारो आई विल एक्सप्लेन. ओके.